اپنے دیکھنے والوں کو میں کہوں گا السلام علیکم اور آداب. آپ دیکھ رہے ہیں چائے خانہ اور چینل ہے جی ٹی وی. امید کرتا ہوں کہ ویکینڈ کے اس موقع پر آپ جہاں بھی ہیں بہت خوش ہوں گے اور ذہنی طور پر تیار ہوں گے کہ آج ہم آپ کی بات اور ملاقات کن سے کروا رہے ہیں. میرے ساتھ ہیں ثنا. کیسی ہیں ثنا؟ السلام علیکم. سب سے پہلے آپ کو بھی اور جو میرے ساتھ آج بہت ہی اہم شخصیات موجود ہیں آپ لوگوں کو بھی السلام علیکم. امید ہے خیریت سے ہوں گے آپ لوگ. باقاعدہ اپنے مہمانوں کا تعارف کرانے سے پہلے میں ایک بات کرنا چاہوں گا. اشفاق احمد نے کہا تھا مشہور ہونا اچھی بات ہے مگر اچھا ہونا اس سے بھی زیادہ اچھی بات ہے. مشہور تو بہت سارے لوگ ہوتے ہیں مگر بہت تھوڑے لوگ ہوتے ہیں جو اچھے بھی ہوتے ہیں. آج ان دنوں میں ایک بازگشت ہمیں سنائی دے رہی ہے پاکستانی شوبز انڈسٹری میں فردوس جمال اور ماہرہ خان کے معاملے کے حوالے سے کہ فردوس جمال نے ان کے حوالے سے ایک رائے دی اور اس رائے کا بہت زیادہ برا مانا گیا اور بہت زیادہ تنقید جواب میں فردوس جمال پر کی گئی, جبکہ انہوں نے جواب میں وضاحت بھی کی کہ ان کا مقصد کہنے کا یہ نہیں تھا بلکہ ان کا مقصد کچھ اور تھا لیکن اس بات کو کسی اور رنگ میں لیا گیا. سوال یہاں یہ بنتا ہے کہ ہم جس تہذیب جس ثقافت کے نمائندہ لوگ ہیں جس خطے میں ہم رہتے ہیں اگر وہاں کوئی ایک ایسا اداکار ایک ایسا فنکار جس کی کیریئر کی طوالت یا ریاضت اس کی 40 برس 35 برس ہے اور وہ اتنا سینئر اداکار ہے اور اگر وہ ایک جونیئر اداکارہ کے بارے میں کوئی ایسی رائے دے بھی دیتا ہے تو اس میں ایسا کیا مذائقہ ہے, اس میں ایسی کیا برائی ہے, ایسی کون سی قیامت آ گئی کہ ایک طوفان بدتمیزی مچ گیا؟ کیا ہم اسی ثقافت کے لوگ تھے؟ کیا ہماری حرکات و سکنات ایسی تھیں؟ کیا معاشرے اس طرح ترقی کرتے ہیں جس طرح دنیا مہذب ہو رہی ہے؟ کیا ہم تہذیب سے اپوزٹ کہیں اور جا رہے ہیں؟ یہ بہت سارے ایسے سوالات ہیں. سوچا کہ ان کا جواب کچھ اپنے انداز میں دیا جائے, تو اس لیے آج ہم نے اسٹوڈیو میں دو ایسی شخصیات کو دعوت دی ہے. ایک شخصیت ان کا تعلق فردوس جمال کی نسل سے ہے, ایک ساتھ کام کیا, پی ٹی وی کے گولڈن زمانے کے لوگ. وہ کسی تعارف کے محتاج نہیں, میں تو صرف رسم پوری کر رہا ہوں, اور انہیں آپ جانتے ہیں اکبر سبحانی کے نام سے. اکبر صاحب السلام علیکم. السلام علیکم خرم صاحب. السلام علیکم ثنا صاحبہ. میں بہت مشہور ہوں کہ آپ لوگوں نے یہ موقع دیا کہ آپ جیسے با علم اور با کمال لوگوں نے کے ساتھ. نہیں نہیں, یہ ہماری خوش قسمتی ہے. اور یہی میں بتاتا چلوں کہ دوسری طرف نئی نسل کے نمائندہ اداکار اور ہمہ جہت تھیٹر سے شروع ہوئے, ٹیلی ویژن پر آئے, میوزک ویڈیوز میں کام کیا, اشتہاروں میں کام کیا, ڈراموں میں کام کیا, فلموں میں کام کیا, چھوٹی سی عمر میں بڑے بڑے کام کیے اور خواب دیکھتے ہیں. سب سے بڑی بات خواب دیکھتے ہیں جو کہ ہم نے شاید دیکھنا کم کر دیے ہیں. ہمارے ساتھ ہیں ہمارے بہت ہی عمدہ دوست بہترین اداکار علی شیخ. کیسے ہیں علی؟ اللہ کا شکر, آپ بتائیں. بالکل ٹھیک ٹھاک, بالکل ٹھیک ٹھاک. ہم بڑے خوش ہیں ثنا کہ آج دو نسلوں کے لوگ یہاں ہمارے سامنے ہیں. بہت ہی خوش قسمتی ہے میری تو خاص طور پر جو ہے وہ آپ آج ہمارے ساتھ ہیں, کیونکہ آپ کو جتنی بھی پرانی نسل کی بات کریں وہ تو آپ کو جانتی ہے, لیکن نئی نسل کے لیے جہاں پر اتنے سارے ایکٹرز آ گئے تو ان کا بھی آپ کو جاننا بہت ضروری ہے کہ ہماری پرانی نسل جو ہے اس میں کتنا ٹیلنٹ ہے, تو بہت ضروری ہے. اور آپ کی بھی ویسے آج خوش قسمتی ہے کہ آپ کو ان کے ساتھ جو ہے وہ آج آپ بیٹھے ہیں اور ان کے ساتھ باقاعدہ آپ کو ایسی گفتگو کرنے کا موقع مل رہا ہے جو شاید آپ نے پہلے نہ کی ہو, کیونکہ یہ ہمارا شو ہے چائے خانہ اور اس میں بہت ہی زبردست جو ہے آج ہم گفتگو کرنے والے ہیں ان دونوں کے ساتھ. اور سب سے مزیدار بات یہ ہے کہ شو شروع ہونے سے پہلے ہی ہم چائے منگا لیتے ہیں تاکہ چائے خانہ کے تمام لوازمات. بالکل, بے شک. تو بہت ہی خوبصورت سیٹ ہے, بہت اچھا ہے, اور بہت بہت شکریہ میری عمر کا پول کھول دیا آپ نے. آپ یقین مانیے بھی جوان ہیں مجھ سے, آپ بھی جوان ہیں. نہیں نہیں, آپ تو نوجوان ہیں, ہم تو صرف جوان ہیں, آپ تو نوجوان ہیں. اور کہتے ہیں کہ ایج از جسٹ اے نمبر, ایج سے کبھی فرق نہیں پڑتا کیونکہ ٹیلنٹ جو ہوتا ہے وہ کبھی بھی پرانا نہیں. آپ نے بڑا خوبصورت جملہ کہا, ماشاء اللہ ماشاء اللہ, واہ واہ. اچھا اکبر صاحب یہ بتائیں, ساتھ ساتھ چائے بھی پیتے رہیے گا اور کچھ باتیں بھی کرتے ہیں, اتنا سنہری دور آپ نے دیکھا, میں چاہتا ہوں کہ آج سے ہم شروع کریں. ابھی کچھ دن پہلے آپ کی فلم جس میں آپ نے کام کیا جس کا نام تیور ہے وہ ریلیز ہوئی, اور اس میں آپ نے کام کیا لیکن آواز کسی اور کی تھی, ڈبنگ. تو یہیں سے ہم شروع کرتے ہیں بات, یہ کیا ہوا؟
ये फिल्म बनी थी मेरे ख्याल राबिया के नाम से, आरफा के नाम, आरफा जी, और इसमें कुछ अबू अलीहा इसके डायरेक्टर हैं जी जी, लोकेशन पे बनी थी, तो वो शोर जो होता है रिक्शों का बसों का ये वो, तो डायरेक्टर ने कहा था कि इसकी हम डबिंग करेंगे, ठीक है, तो वो फिर डबिंग नहीं कर सके, हो सकता है कोई उनकी माली मुश्किलात हो या क्या। अच्छा, हालांकि मैं डबिंग के लिए चार्ज नहीं करता, बेशक अगर वो मुझसे कहते, आप दस्तियाब थे डबिंग के लिए। हाँ बिल्कुल, उस दौरान मैंने 2-3 फिल्में की हैं, और आजकल मेरी सीरियल आज भी चल रही थी 8 बजे, इश्क क्या है फारूक रिंद की डायरेक्ट हुई, तो मैं मुस्तकिल काम कर रहा हूँ, और बिल्कुल मैं उनके लिए दस्तियाब था, और मैं उसके लिए कोई मजीद पैसे नहीं लेता। बिल्कुल सर। लेकिन उन्हें शायद टाइम नहीं मिला है, क्या हुआ, उनकी कोई मजबूरी होगी, ठीक है, इंसान दूसरे की मजबूरी समझे बिल्कुल और उसे माफ कर दे, ठीक है। लेकिन अगर मतलब ये आप अली को कह दें कि ये अच्छे अदाकार नहीं है, तो अली क्या आप जो है ये सीनियर अदाकार हैं, 30-40 साल का इनका तजुर्बा है, तो क्या आप तूफान बदतमीजी मचा देंगे? नहीं, डिपेंड करता है कि हालात क्या थे। अभी अगर सर कहते हैं तो सर उस्ताद हैं, बहुत सारे लोगों से हमने सीखा है, उन्होंने हमें पढ़ाया है, और अगर वो कुछ कहते हैं तो हमें कोई खामी होगी, हमें एक बार फिर सोचना चाहिए, तो मैं ज़रूर सोचूंगा कि सर को कहाँ कोई चीज़ बेहतर नहीं लगी, मैं उस पर पूरी कोशिश करूंगा कि वो अच्छी तरह से हो। सही, नेक्स्ट टाइम सर जी वाजत आपकी कथा कलामी होती, बजाय ये कहने के कि आप अच्छे अदाकार नहीं हैं, अगर इंसान ये कह दे कि आप इसे बेहतर कर सकते हैं। जी मैं भी यही बात अभी करना चाह रही हूँ, ये जुमला ज्यादा बेहतर है। जी कहते हैं कि इंसान की जो बात है ना, उससे ज्यादा इंसान के लहजे कभी कभी जो है वो बहुत ज्यादा इंसान को तकलीफ पहुंचाते हैं। यू कुड हैव डन मच बेटर, बहुत बहुत सही बात कर रहे हैं आप, ये बहुत अच्छा। मैं इसमें कुछ इजाफा, बाज़ औक़ात होता यूँ है कि जब आपकी उम्र ज्यादा हो जाती है तो शायद आपका लहजा भी थोड़ा तल्ख हो जाता है, मकसद कुछ और होता है, बात कुछ और होती है, लोग समझते कुछ और हैं, फिर जानते कुछ और है और कहते कुछ और। सही, लेकिन अपने तो सीनियर्स को जो है वो हमेशा इंसान मतलब देखे कि आपका सीनियर आगे बात कर रहा है, क्योंकि अगर मुझे कोई इंसान बेहतर का काम करने के बारे में अगर मेरी उम्र का कह रहा है तो मैं उसके बारे में फिर भी कुछ कहूँगी, लेकिन अगर सीनियर मेरे साथ अगर ये है मुझे कह रहे हैं तो मैं उनकी बात पर तवज्जो से इनकी बात सुनूंगी और फिर आगे का जो रद्दअमल होगा वो करूँगी। लेकिन मेरे ख्याल से ज़रूरी ये होता कि शो का जो फॉर्मेट है उसको पहले से छांट पटक लेते, बिल्कुल वो ज़्यादा बेहतर होता, और सीनियर जितने भी हमारे सीनियर एक्टर्स हैं उनका बड़ा एक रद्द अमल रहा है इस इंडस्ट्री में, तो ये इतनी ज़्यादा होनी नहीं चाहिए जितनी ज़्यादा ये बात बिल्कुल हो रही है। अच्छा जी, अगर आप इजाज़त दें, सॉरी हमें एक ब्रेक की तरफ जाना है, वापस आके फिर हम आपकी बात से दोबारा इस सिलसिले में जुड़ते हैं। नाज़रीन हमारे साथ रहिएगा, एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं और वापस आते हैं और गुफ्तगू का सिलसिला यहीं से शुरू करते हैं। अभी जब हम ब्रेक पर गए तो अकबर साहब से बात हो रही थी, तो क्या अच्छी बात इन्होंने कही, इन्होंने कहा कि बर्रे सगीर के एक बहुत बड़े अदाकार ने जब इनकी अदाकारी देखी तो इस हवाले से उन्होंने ये कहा, इन्होंने उनसे कहा कि अकबर साहब यही ना कि हाँ, आपने उनसे कहा, लोगों ने उनसे कहा कि आपने नेचुरल अदाकारी की बुनियाद रखी, और जो मालूम उन्होंने अमेरिका में किया मैथड एक्टिंग की, मैथड एक्टिंग की इब्तिदा की और आपने ऐसा बोलना शुरू कर दिया, और पीछे जो एक्टर गुजरे हैं वो बहुत लाउड बोलते थे तो वो खामोश है, फिर थोड़ी देर बात करेंगे काट दें ये ना करें, इससे के जो मेरे पीछे जो एक्टर गुजरे उनकी दिल आजारी हुई। क्या बात है, देखे इसे के देखे अदाकारी कहते अंदाज बात, हाँ इसे के अदाकारी शायरी और ये आप राइटर ने माशाल्लाह आप इतना अच्छा बोल रही है, ये इतने अच्छे डायरेक्टर एक्टर है, ये दिल का मामला है, दिल का, और दिल पे जरा सी भी खराश पड़ जाए ना तो बहुत दुख। वाह क्या, क्या बात कह रही है आपने, सच में क्या बात कह रही है, इसे अंदाज कहते हैं कि किसी भी बात का अंदाज जो है वो दिल को हमेशा छू जाता है। ये कोई अगर मैं मेज पे ठोक रहा हूँ ना तो वो आप कह रहे हैं ये गलत कील ठोकी, वो इतना बुरा नहीं मानेगा, कहेगा अच्छा मैं ठोक देता हूँ, मगर ये तो दिल का मामला है बिल्कुल, तो यानी खराश ही लुबे लुबाब ये है
کہ بات کہنے کا انداز بدل لیا جائے تو دونوں طرف معاملہ بڑا برابر رہے. ماشاءاللہ کیا اچھا بولا آپ نے, واہ واہ واہ. اچھا اکبر صاحب, فلم آپ, میں دیکھ رہا ہوں کہ کچھ سالوں سے آپ فلموں میں آ رہے ہیں, کام کر رہے ہیں. منٹو فلم میں آپ نے کام کیا, پھر ابھی یہ تیور ریلیز ہوئی اس میں کام کیا, تو فلم کا تجربہ آپ کا کیسا رہا؟ پہلے مختصراً ہمیں یہ بتائیے. منٹو کا یہ تھا کہ وہ بیسکلی پلے تھا ایک, جی, تو وہ خسر صاحب نے اس کو فلم میں کیا, تو اس کے لیے پھر ڈبنگ ہمیں کرنی پڑی, اور یہیں پر اسی اسٹوڈیو میں کہیں ڈبنگ ہوئی تھی. اور اس کے علاوہ جامی کی مور میں آپ نے, مور یعنی ماں, جی, بلوچی میں ماں کو کہتے ہیں, بلوچی زبان. وہ بھی اچھا چھوٹا سا رول تھا لیکن اچھا تجربہ رہا وہ بھی. اور اس کے علاوہ تیور میں, ہاں تیور, تیور میں تو آپ کا بڑا لیڈنگ رول ہے. ہاں, مجھ سے ڈائریکٹر نے یہ کہا تھا کہ یہ آپ پر ڈپینڈ کرتا ہے, اگر آپ نے ذرا سے بھی کچھ کر کے دکھا دیا تو یہ فلم ہٹ ہو. تو آپ کے خیال سے ابو علیہ نے آپ سے صحیح کام لے لیا؟ ہاں, یہ شاباش ابو علیہ کو دینی پڑے گی. بار بار وہ تالیاں بجواتے تھے اور روک دیتے تھے, اور سب سے کہتے تھے تالیاں بجاؤ, یہ کرو وہ کرو. تو اور تالیوں کے علاوہ انہوں نے مجھے پیمنٹ بھی بہت ایڈوانس میں بہت اچھی پیمنٹ کی. بہت اچھی بات ہے, ہمیں اپنے یعنی جس دن وہ آئے اسی دن وہ کیش میں مجھے, اگر آپ کہیں تو میں رقم, نہیں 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 رقم بتانے کی ضرورت نہیں ہے, لیکن واقعی یہ بہت بڑی بات ہے. دیکھیں ہمیں ایکنالج کرنا چاہیے, جی, ہم ایک دوسرے کی برائیاں بہت کرتے ہیں, اچھائی اچھائی بہت کم کرتے ہیں. انہوں نے ڈبنگ نہیں کرائی, ان کی کوئی مجبوری ہوگی. صحیح بات ہے. اچھا آپ نے, میں یہاں پر ایک سوال یہ کروں گی کہ آپ نے ڈراموں میں بھی ایکٹنگ کی, آپ نے فلموں میں بھی کام کیا, سب سے زیادہ آپ کو مزہ کہاں آیا فلم انڈسٹری میں؟ اچھا تھیٹر, تھیٹر از دا مدر آف ایوری تھنگ. اچھا اس کی وجہ کیا رہی؟ اس لیے کہ وہ ناؤ اینڈ نیور ہوتا ہے, وہ اسی وقت ہوتا ہے, اور 24 آپ آن ایئر ہوتے ہیں. ابھی دیکھیں کیمرہ مجھ پہ کٹ ہو رہا ہے, ان پہ علی پہ کٹ ہو رہا ہے, تسلسل خرم بھائی پہ کٹ ہو رہا ہے, مگر تھیٹر میں آپ 24 آن ایئر ہوتے ہیں. اکبر صاحب یہاں ایک جملہ آ گیا کہ تھیٹر میں اسٹیج پر جب اداکار ہوتا ہے تو آنکھیں کیمرہ بن جاتی. بے شک, صحیح بات ہے. اور جو آپ کو سب سے زیادہ پسند ہوتا ہے نا, آپ بس اسی کو ہی فالو کر رہے ہوتے ہیں, یہ بات سچ ہے. اور اللہ کے انصاف کے بعد آڈینس کا انصاف ہوتا ہے, وہیں پر سچ بات ہے, وہیں پر تالیاں بج سکتی ہیں یا ٹماٹر پڑ سکتے. اچھا آپ ذرا سا ریکال کرنے کی غرض سے میں یہ پوچھ رہا ہوں کہ آپ نے تھیٹر کا آغاز کہاں سے کیا اور کن لوگوں کے ساتھ کیا؟ مختصر میں فیض احمد فیض صاحب کے ساتھ نیشنل کاؤنسل آف آرٹس میں اسسٹنٹ ڈائریکٹر تھا پرفارمنگ آرٹس میں, تو وہاں پر خالد سعید بٹ ہمارے سیکرٹری تھے, تو انہوں نے انتظار حسین کا ڈرامے کا نام یاد نہیں مجھے وہ لیا تھا, تو میں عزا شروانی اور بھی کچھ ادا بدو بدر خلیل اور بھی کچھ لوگ تھے, تو لیاقت ہال سے وہ شروع کیا. اس سے پہلے یہاں کراچی میں پی ایس سی سی میں منٹو کے سارے پلیز کیے ہم نے, وہ پلیز جو صرف گھر میں چھپ کے پڑھے جا سکتے. واہ, کون اس کے ڈائریکٹر کون تھے؟ انجم ایاز. بہت زبردست نام ہے وہ بھی. اور وہ بارہا ہم نے کیا, پھر وہ پلے لاہور لے کے بھی گئے ہم, اور اس طرح. ٹھیک ہے, آپ سے مجھے پی ایس سی سی میں, سوری, اور ایک جرمن ڈائریکٹر آیا تھا, اس نے جرمن پلے کا اردو انگلش میں ٹرانسلیشن پھر خالد احمد نے اردو میں کیا تھا, ناتھان ڈیوائزر. اچھا, ایک یہودی کا نام تھا ناتھان, جو اس وقت کے بادشاہ کو, مسلم بادشاہ نام بھول رہا ہوں, اسے قرضے دیا. ٹھیک ہے, صحیح, یہ بتائیں ہسٹوریکل فیکٹ ہے, یہ آپ ذرا جی اس کو معلوم کیجیے کہاں تک صحیح ہے. بالکل ٹھیک. تو وہ کیا تو امبیسڈر کو بہت پسند آیا میرا رول, اس نے پھر مجھے 3 کے لیے جرمنی بھیجا اسکالرشپ پہ. ٹھیک, وہ لینگویج کی تھی لیکن مجھے تھیٹر کے پاس ملتے تھے, وہاں اتنا تھیٹر ہوتا ہے اور لوگ باقاعدہ 3 پہنتے ہیں پھر جاتے ہیں تھیٹر میں. کیا بات ہے, پورے آداب کے ساتھ. واہ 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 واہ. علی آپ کا کیریئر تھیٹر سے شروع ہوا, آپ نے نیشنل اکیڈمی آف پرفارمنگ آرٹس سے باقاعدہ تھیٹر کی تعلیم حاصل کی, اور اس کے بعد آپ شوبز کی طرف آئے, اور بہت چھوٹی عمر میں بہت محنت کی اور آج تک کر رہے ہیں, اور کیا کیسے شروعات ہوئی, تھیٹر کی طرف آنے کا کیسے خیال آیا؟ خرم صاحب اداکاری کرنی تھی اور پڑھ لکھ کر کرنی تھی, تو اللہ کا شکر ہے کہ نیشنل اکیڈمی آف پرفارمنگ آرٹس آیا, پھر اچھے کورس آؤٹ لائن, بہت اچھے عمدہ ٹیچر, کئی کھیل کیے, تو اس دوران جو امیج لے کر میں آیا تھا اداکاری کا
वो कुछ और था, लेकिन पढ़ने के बाद पता चला कि ये कुछ और है, तो फिर जुनून में इजाफा हो गया और बहुत बेहतर तरीके से. लेकिन एकेडमी से बाहर निकलने के बाद आपको ये फ़ायदा हुआ थिएटर की तालीम हासिल करने का? ऑफ कोर्स. अच्छा. अदाकारी की जो एज अ प्रोफेशनल एक्टर थिएटर पढ़ने के बाद ही, जब मैं जामी भाई के पास गया सिनेमा के लिए, तो थिएटर ने बहुत सपोर्ट किया. जो सिनेमा मीडियम है उसको रिच करने के लिए थिएटर का मुझे पहली बार अंदाज़ा हुआ कि हाँ, मैंने कुछ टीचर्स ने मुझे कुछ सिखाया है. सही. फिर उसके बाद जो है पूरी दुनिया शिफ्ट हो गई, चेंज हो गई, हालात चेंज हो गए, परफॉर्मेंस का स्केल चेंज हो गया. तो थैंक यू सारे उस्ताद, सारे दोस्त, सारे टीचर्स जिन्होंने. अच्छा, यहाँ पे जो है वो मैं एक सवाल आपसे ये करूँगी कि आपको कब ऐसा लगा कि नहीं, मुझे एक्टर ही होना चाहिए था? मुझे बचपन से ऐसा लगा. बचपन से ऐसा लगा? कोई खास वजह तो होगी जहाँ पे किसी ने कहा हो, किसी ने? देखें, हमारे पड़ोसी ममालिक जो हैं उनकी फिल्में, हॉलीवुड की फिल्म, पाकिस्तान का जो सिनेमा था हम शुरू से देखते थे, फैमिली भी देखती थी, और वो देख के लगा के इनकी तरह कुछ करना चाहिए और शायद मैं कर सकता हूँ, तो शुरू से ही था वो. और मैं सना आपको ये भी बताता चलूँ कि ये अपनी अदाकारी करने के बाद भी हालत अदाकारी में रहते हैं. अच्छा? यानी इनके जुनून का आलम देखिए कि ये एक किरदार कर लेते हैं और वो ड्रामा ख़त्म भी हो जाता है तो काफ़ी अरसे तक मुझे लगता है अली कि वो किरदार आपके साथ रहता है, घर जाता है, मुझे ऐसा लगता है. नहीं नहीं. अच्छा. अल्हम्दुलिल्लाह ऐसा नहीं. अच्छा. वो बिल्कुल वहीं उसी वक्त के लिए होता है. हाँ, अदाकारी परफॉर्मेंस से पहले बहुत दिन तक काम करना होता है. हाँ. लेकिन जैसे वो सीन खत्म होता है मुझे वहाँ कुछ याद नहीं होता, ना मैं किसी को जानता हूँ, क्योंकि मुझे वहाँ से हटना होता है. ठीक है. क्योंकि वो मेरे रिकॉल के लिए ठीक नहीं, मुझे याद नहीं करना होता. सही. क्योंकि अगर मैं हर कैरेक्टर को लेके चलना शुरू हो गया तो मैं तो बहुत. तो फिर मुझे ऐसा लगता है कि जो किरदार मुझे आपने दिखाई दे रहा है वो आपने अभी तक किया नहीं है, जो आपके साथ होता है. शायद करने वाला है. शायद मेरी किसी लिखी हुई फिल्म में ये काम करेंगे. अच्छा, यहाँ पे अगर बात एक्टिंग की हो रही है तो फिर मैं ये भी कहूँगी कि आखिर ऐसा कौन सा एक्टर है जो कि आप समझते हैं कि मतलब आइडियल है वो आपका, पाकिस्तान में कहीं भी? कहीं भी जी, किसी एक मुल्क का नाम. हॉलीवुड में मालून ब्रांडो है, अल पचिनो है, रॉबर्ट डिनेरो है. और पाकिस्तान में अगर आप देखते हैं तो वो कौन है? पाकिस्तान में शब्बीर जान है, पाकिस्तान में राशिद फारूकी हैं, खयाम सरहदी मरहूम, बिल्कुल हमारे तालिश कवि मुराद कवि, जो पास्ट के हमारे एक्टर्स हैं, अभी मौजूदा काफ़ी अदाकार हैं, नए कुछ बहुत सारे अच्छे लोग आ रहे हैं टी वी में, मतलब देर इज़ अ बहुत एक कहकशां है पूरी. जी जी. ठीक है. अच्छा अकबर साहब, जी जी, ये कुर्बतें और फासले जी, फिर उसके बाद फनकार गली जी जी, फिर उसके बाद अगर मैं एक पूरा एक तवील एक फहरिस्त है अगर मैं सब नाम लूँ और उसको ला के हम ख़त्म करें आज तक, जो प्लेज आप जिनमें काम किया, रोज़ी मोइन अख्तर के साथ आपका इतना यादगार किरदार, ये इतना सारा सिलसिला, ऐसी खूबसूरत और सुनहरी यादें आपके जहन में, और अब ये मौजूदा दौर और ड्रामे का जो अब ताज़ा मंजरनामा है, इस सारे मंजरनामे को और पुराने माजी के तजुर्बात को और अपने काम को आप कहाँ खड़ा देखते हैं ख़ुद को? देखिए, सिलसिला ये खुर्रम साहब के ड्रामे का, अली भी एग्री करेंगे, सना भी एग्री करेंगे कि उसका जो कॉन्टेंट जो होता है वाद जी, राइटर अच्छे होने चाहिए. दुरुस्त. फिर एक्टर उस पर वो ढांचे पे गोश वोश लगाते हैं. ठीक है. तो हमें कुर्बते फासले, भुट्टो साहब ने नॉवल पढ़ा था फादर्स एंड सन्स. अच्छा. तो उनको बहुत पसंद आया, ऐसे कि उस वक्त नशा के हालात यही थे जो अभी भी हैं यहाँ, जागीरदाराना निज़ाम. ठीक. तो भुट्टो ने मौलाना कौशल न्याजी उस वक्त इंफॉर्मेशन मिनिस्टर से उनसे कहा कि आई वॉन्ट दिस टू बी टेलीवाइज. तो जीनू जो जी लाहौर से लिखते हैं सफदर मीर शाह नाम जी जी डॉन में वगैरह. अच्छा. अल्लाह करे अब भी लिख रहे हो. तो वो उन्होंने उसको वो बनाया प्ले की सूरत में, और कुर्बते फासले मेरा, राहत का और सहरा का हमारा डेब्यू था. और फिर रोज़ी इमरान असलम टुटसी को जी जो डस्टबिन हॉफमैन की फिल्म थी जी उसे अडॉप्टेशन थी. और इमरान असलम इज ए फैंटास्टिक राइटर एज वेल एज ए वेरी फैंटास्टिक एक्टर. वाह. अच्छा. बहुत कमाल के एक्टर है. हाँ. हाँ, बहुत अच्छे एक्टर भी है. तो वो उन्होंने उसको अडैप्ट किया, सारा ने फनकार गली सरमद से फनकार गली में मेरा कोई कमाल नहीं,
सरमत का काम। मैं ऑनेस्टली कह रहा हूँ, कोई इसमें कोई खुशामद का पहलू नहीं है। सही, वो जो कुछ था सरमत का। वाह, एक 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 लाइन उसकी। अब जैसे एक लाइन थी, मैं टाइम आपका कम है, मैं जल्दी से बोल रहा हूँ। चाय खाने में ही बैठे थे मैं और मेरा दोस्त कालिया जी, तो मैं कहता हूँ कि अरे छोड़ कालिया है, वो कहता है सलोमी को हीरोइन को ना ड्रामे की स्क्रिप्ट मिल गई। मैं तो स्ट्रगलिंग आर्टिस्ट था ना, स्टेज पे कॉमेडी करता था, टीवी पे चांस नहीं था। वो कहता है अरे सावल सलोमी को तो स्क्रिप्ट मिल गई, तो मैं कहता हूँ छोड़ यार ये सब रंगबाजी है। तो सरमत ने कहा कह तुमने कह तो दी, क्या कहा? मैंने कहा यही कि ये झूठ बोल रही है स्क्रिप्ट। कह रही मैंने तो लिखा ये दुनिया रंगबाजी है। इतनी डेप्थ होती थी उसकी लाइन में कि कहना क्या तुम 50% भी दे दो ना, तो वाह एक एक लाइन उसमें वाह क्या बनना पड़ेगा। यानी वो पता है अमेरिका चला गया, बहुत आते जाते रहते हैं, बहुत कम काम किया उन्होंने जी, मगर उनको बहुत करना चाहिए, नायाब बहुत काम करना चाहिए। वो भी हमारे लिविंग लेजेंड, वो भी आपकी तरह 2 बजे काम शुरू करते ये हमारे टाइम के बारे में। वैसे मेरा ये मानना है कि रात को वैसे ज्यादा अच्छे से बंदा जो है सुकून से काम कर सकता। रात जो होती है ना वो क्रिएटिविटी, जब चांद चढ़ता है ना क्रिएटिविटी की माँ है। क्या बात कर दिया। हाँ, और चांद जो है वो रात ही मैं कैंसरियन हूँ, मुझे पता है। क्या जब चांद चढ़ता है ना तो फिर सुभान अल्लाह। अली अली से एक बात मैं पूछना चाहता हूँ सना, आप भी कुछ पूछे इनसे, छुपे रुस्तम है ये। आपने प्यारे अफजल में ऐसा काम किया कि वो आज भी वो प्ले दोबारा देखने को। वाह क्या बात, देखें कितने खुशकिस्मत हैं आपके। अकबर साहब को भी आपका काम पसंद, बहुत नेचुरल। फिर कंदील बलोच पर जो ड्रामा बना बागी, बागी, उसमें आपने एक बड़ा मरकजी एक नुमाया किरदार आपने अदा किया और बहुत जानदार अदाकारी थी। ये जो तजुर्बात हैं सना, हम चाहेंगे कि ये जानना चाहें अली से कि इस पे मैं आपको बताता हूँ। जैसे कि अकबर सुभानी साहब ने कहा ना, सर ने कहा कि डायरेक्टर बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है और कंटेंट कंटेंट अच्छा है। हम एक्टर्स, हमें इमोशंस का पता है, सिचुएशन का पता है, हमें पूरे ड्रामे का नहीं पता होता कि व्हाट इज़ द फील, क्या है जो किरदार दिया जाता है। उसमें डायरेक्टर्स का इनपुट बहुत स्ट्रांग होता है, तो उसकी वजह से वो परफॉर्मेंस डेवलप होती है। हम नहीं देख पाते अपने आप को उस वक्त, तो जितना भी परफॉर्मेंस का मार्जिन रहा अच्छा, जो जो बहुत इम्पैक्टफुल रहा, वो सिर्फ और सिर्फ वो जो स्क्रीन पे बैठ के शॉट ले रहे हैं ना, और कब वो कट कहता है कब, तो उसे उसे पता है। ठीक, उसके बाद जब ऑडियंस देख रही होती है तो हम भी रियलाइज करते हैं कि ओ ठीक है ये इम्पैक्ट आया है, मतलब वो हमें नहीं अंदाजा होता। हाँ, कभी कभी अंदाजा नहीं होता। अरे ये तो अगर आप इजाजत दें जी, अब अगर लाइव जा रहा है आप काट नहीं सकते कि डायरेक्टर इज द मिडवाइफ, एक्टर डिलीवर्स। क्या बात कर दी। नहीं नहीं वाह, तख्लीकी पहलू से अहम बात सर, यही अली यही कह रहे। क्या बात। अच्छा अली, आप ये कहा जाता है कि हमारी इंडस्ट्री में ग्रोह बंदी भी है, काम मिलना मुश्किल है, ऊपर आना नए एक्टर के लिए ज्यादा मुश्किल है जी, आपका क्या तजुर्बा रहा? मुझे मेरा तजुर्बा अच्छा रहा है, लेकिन कहीं ना कहीं क्योंकि यहाँ वो कहते हैं ना बहुत सारी लॉबी सिस्टम है, अक्सर हम बात करते हैं इस पे कि ये लॉबी है वो लॉबी है, तो मेरी ख्वाहिश ये है कि इंशाल्लाह बहुत सारी लॉबी बने और वो बहुत सारे लोग काम करें, बहुत सारी जॉब क्रिएट्स करें, बहुत सारी अपॉर्चुनिटी क्रिएट करें, बहुत सारे लोगों को, आर्टिस्ट को वो मौका दें वो कि अपनी सलाहियतों को बताएं। ठीक, ऐसी लॉबी या ऐसी ग्रोह का होना जो कि काम की मकदार या सलाहियतों को ख़त्म कर देती है, मेरे ख्याल से वो ठीक नहीं है। जो कि हर दुनिया में थोड़ा बहुत होता है, हम अपने मुल्क के लिए सोचते हैं कि ज़्यादा काम दें, ज़्यादा अपॉर्चुनिटी जॉब क्रिएट करें ताकि वो और अच्छा। सही। अच्छा अली, यहाँ पे मैं आपसे ये पूछूंगी कि आपके साथ कभी ऐसा हुआ कि आपने ऐसा एक्सपीरियंस किया हो कि मतलब किसी ने आपको कहा हो कि हाँ बस आपका काम हो गया, लेकिन उसके बाद उन्होंने ही आपके पीठ पे खंजर जो है वो घोंपा, कभी ऐसा हुआ हो? खंजर घोंपा? अच्छा, भाई खंजर बताओ किसने घोंपा? देखें एक्टिंग नहीं, ऐसा होता है ना ज्यादातर। दरअसल हमारी मजबूरी क्या है कि हम प्रोफेशनल एक्टर्स हैं, हमें पता होता है कि जहाँ 10 बार हमें ठुकराया जाएगा वहाँ 1 बार शायद हमें बुलाया जाएगा। जो किरदार मेरे लिए लिखा गया है और मुझ तक आना है वो आएगा,
ठीक है, और जो मेरे लिए नहीं है वो नहीं आएगा. तो इट्स ये फील अगर हमने कर लिया कि यार अगर किसी ने खंजर वो क्या खंजर मारा तो हो सकता है कि हम सर्वाइव ही ना कर पाए. सही. तो हमें ये सोचना ही नहीं होता. यहाँ पे मैं एक बात आपसे ये कहूँगी कि मतलब मैं बहुत हैरान थी आज का ये वाकया है कि मेरी अम्मी जो हैं उन्होंने मुझसे एक बात कही. हम रास्ते पे चल रहे थे, उन्होंने कहा कि सना पीछे रास्ता मत देखना वरना महसूस होगा कि कितना तय कर लिया है और थकन फील होगी. आगे रास्ता देखो कि कितना रास्ता बाकी रह गया. तो मैं बहुत ही हैरान हुई कि उन्होंने क्या बात कर दी है. उम्मीद तो है कि आगे का रास्ता भी पता नहीं है, लेकिन उम्मीद है कि उम्मीद है कि बस ये थोड़ा सा रास्ता है जो अब तय हो जाएगा. अगर पीछे देखेंगे तो मतलब और ज्यादा मुश्किल लगेंगी कि मुश्किल रास्ता था ऐसा रास्ता इतना चल गया है. बिल्कुल, बहुत अच्छी बात. अकबर साहब एक बात बताइए और फरमाइए. सोशल मीडिया हमारा वैसे तो बहुत हमें फवायद हो रहे हैं ज्यादातर इसके, हमारे जैसे माशरों में सोशल मीडिया ने बड़ा तामीरी काम भी किया है, कुछ तखरीबी काम भी हुआ. आपके हवाले से बाज़ औक़ात सुनने में आया कि आप कोई बहुत ही खुदा ना खास्ता कसमा कुर्सी की जिंदगी गुजार रहे हैं, आपकी सेहत बहुत खराब है, बस आप करीबुल मर्ग हैं माजरत के साथ. तो अब आप आज बैठे वो ऐसा हुआ था कि एक चैनल है एक्सप्रेस टीवी, उसका एक रोल था जी कि वो दीवार पे जाकर मैं कोट लटका देता हूँ, आप आते हैं आप घी का डब्बा रख देते हैं. अच्छा. सना आती है कुछ रख देती है कर देती तो उसके लिए दीवार खैर तो उसके लिए उन्होंने मेकअप आर्टिस्ट ने काफी मुझे बूढ़ा बनाया. अच्छा. मैंने कुछ मैं चूंकि पेंटर भी हूँ तो मैं और ज्यादा मैंने अपने किया और छड़ी वड़ी भी ले ली. अच्छा. तो वो तस्वीर वायरल हो गई. हाँ, किसी चाहने वाले ने. कई बार मेरी बीवी तो कहती है किसी तुम्हारे दुश्मन ने. मैंने कहा किसी दोस्त से दूर बैठ के उसे दुख हुआ कि ये हालत हो गई है तो उसने वो इस पे दे दी. तो वो बदनामी मेरे काम भी आई और मेरे खिलाफ भी गई. लेकिन फिर उसके बाद फिर हर चैनल ने मुझे बोला. चलें आज हमारे देखने वालों ने ये सुन लिया कि इसमें कोई हकीकत नहीं. अभी आप क्या कुछ कह रहे थे? नहीं, बस ये दीवार मेहरबानी की बात कर. हाय हाय. तो दीवार मेहरबानी जो है वो आपके लिए उसी रमजान का जमाना था, उसी रात सहरी के वक्त ये अपना जियो वालों ने मुझे बुलाया. ये अपना डॉक्टर साहब जिन्होंने अभी दूसरी शादी की नाम बोल रहा हूँ उसके वो थे. अच्छा. कंपेयर फिर दूसरा समा टीवी. उनका नाम ना ही ले उन्हें मगन रहने दे. अभी ये कहने वाली थी सबने बुलाई गई उनकी मेहरबानी. उन्होंने कहा ये बिल्कुल ठीक ठाक है, सब कुछ सही है. चले उनका शुक्रिया. उन्होंने भी और फिर आपका शुक्रिया कि आपने दोबारा मुझे जी. हाँ, तो सोशल मीडिया में हर बात सच नहीं होती, बस देखने वालों को. हाँ, सोशल मीडिया के बारे में आपको कहूँ, देखें बहुत सारी बातें सिर्फ लाइक्स के लिए सब्सक्राइब्स के लिए आई डोंट नो बहुत सारी. तो आधे से ज़्यादा जनरेशन जो है वो सोशल मीडिया की तरफ इस तरह चला गया है कि उसको लगता है कि वही ज़िंदगी है. तो आप समझाएं कहें कुछ किताबें वताबें पढ़ें बस ये हम इससे दुख ही होता है कि हम किताब से दूर हैं. किताब से दूर हो और हम नहीं हम अपनों से भी दूर हो गए. फोन की वजह से बराबर कमरे में बैठ के हम एसएमएस करते हैं. दैट इज सो रॉन्ग. किसी हद तक जरूरी है लेकिन बहुत हद तक नहीं. बिल्कुल सही बात है कि हम किसी मीटिंग में भी जा रहे होते हैं या किसी से भी बात कर रहे होते हैं तो मतलब हमारे पास मोबाइल होते हैं सबके पास और वो एक दूसरे से मतलब नए ताल्लुकात नहीं बनते. जो पुराने हैं वो बस महदूद होकर रह गए. बात होती है मगर मुलाकात नहीं होती. टेक्नोलॉजी की जरूरत है, बहुत जरूरत है हमें. इट्स वंडरफुल बट हमें इल्म की भी जरूरत है और हमें एक दूसरे की मुखलिसाना रवैयों की भी बहुत जरूरत है. बिल्कुल वो. और ये जो कहा जाता है दुनिया ग्लोबल विलेज हो गई है, बिल्कुल हो गई है जी. बिल्कुल. और टेक्नोलॉजी ने हमें नजदीक कर दिया, लेकिन मैं ये कहा करता हूँ कि नजदीक बैठे हुए आदमी को दूर भी कर दिया जी. ये भी हुआ. बात होती है मुलाकात नहीं हो सकती. हाँ, वो जो खत भेजा करते थे ईद पर, ईद कार्ड भेजा करते थे, नहीं वो मोहब्बत. तो वो मोहब्बत एहसास खत्म हो गया ना. अब वो एसएमएस वो जो हाथ का एक लम्स होता है ना कागज पे, वो खत्म हो गया. वाह वाह, आप राइटर हैं, आप समझ सकते हैं. अच्छा, और यहाँ पे लेकिन कागज की खुशबू है. क्या बात है. लेकिन यहाँ पे मैं ये कहूँगी कि जो इंसान जो है, जैसे हम कोई फिल्म भी देख रहे होते हैं, बहुत सारी और चीज़ें कर रहे होते हैं, लेकिन जब हम कोई किताब पढ़ रहे होते हैं उसमें जब कहानी हम पढ़ रहे होते हैं तो उसमें जो किरदार होते हैं वो जितने हमारे दिमाग में असर रखते हैं और कुछ नहीं रख सकता. और रह जाते हैं, इमेज बना रहे होते हैं, इस पे आप कुछ भी पढ़ लें दो मिनट में भूल जाते हैं. असल में किताब आपके साथ रहती है. किताब साथ रहती है. अच्छा, आप पेंटर भी हैं, फ्रांसीसी जबान भी पढ़ाते हैं,
ये इस हवाले से बताइएगा, ये कैसे? ऐसा हुआ था कुछ अरसे के लिए मैं कुछ घरेलू कुछ था, मैं बहनों ही अमेरिका गए हुए थे तो बहन अकेली थी तो मैं पिंडी चला गया था, तो पिंडी में दिल ही लगता था तो वहाँ ये शुरू हुई थी नेशनल एकेडमी ऑफ लैंग्वेजेस, ठीक है, तो मैंने फ्रेंच में दाखिला लिया था, ठीक है, कि भाई कभी शायद फ्रांस जाने का मौका मिले। फिर गए आप? पेंटिंग मैं गया था वो नदीम और गजन फर, अच्छा अच्छा, की सीरियल थी, ठीक है, नदीम फिल्म स्टार, ठीक है, बिसात, ठीक है, उस सिलसिले में गया, ठीक था। है तो आपने फ्रांसीसियों को हैरान किया फ्रांसीसी बोल के? हाँ वो नहीं इतना नहीं, वैसे क्या वो लोग भी इंग्लिश की अहमियत समझ गए, तो दुकानदार भी कोशिश करते हैं इंग्लिश बोलने की, मैं फ्रेंच बोलना चाहता हूँ, वो इंग्लिश बोल रहे होते हैं, कंफर्टेबल कर रहे हैं, कंफर्टेबल, हाँ ठीक है। अच्छा आपकी पेंटिंग्स कहाँ देखी जा सकती हैं? पेंटिंग्स आजकल मेरे पास कोई नहीं है, लेकिन मैं चाहूँगा कि मैं करूँ पेंटिंग, आई वॉन्ट टू गो बैक, इसलिए माई फर्स्ट लव इज पेंटिंग। अदाकारी मतलब अगर आप लोग बुरा ना माने मुझे पसंद नहीं। अच्छा मुझे लगता है शोभा अदाकारी आपको पसंद है। अच्छा यहाँ पे ये सवाल भी बनता है, शोभा, अच्छा यहाँ पे ये सवाल बनता है कि अगर आप एक्टर नहीं होते तो पेंटर क्या होते, और आप अगर एक्टर नहीं होते तो? मैं अगर एक्टर नहीं होता तो मतलब कहाँ देखते हैं अपने आप? तो मैं इंजीनियर होता, इंजीनियर बहुत अच्छे कारोबारी शख्सियत होते हैं, कारोबारी और बहुत टेक्निकल, मार्केटिंग का मैं कुछ होता। अभी इन्होंने एक दफ्तर बनाया हुआ है जहाँ अदाकारी कही जाती है, एक सेकंड में पंखा लगा दिया, एसी रहा लगा दिया, आप कभी भूखे ही मरेंगे। अच्छा मुस्तकबिल आगे, ड्रामे का मुस्तकबिल, हमारी इस ड्रामा इंडस्ट्री का मुस्तकबिल? मेरा मुस्तकबिल तो आ चुका है, लेकिन ड्रामे का जब तक राइटर अच्छे नहीं आएंगे ना। लेकिन राइटर सर, राइटर अच्छे हों, एग्जीक्यूटिव जो स्टोरी टेलिंग है वो अच्छी हो, और अपकमिंग, अब तो बहुत सारे लोग आ गए, एक्सपेरिमेंट करने से डरे नहीं, करें बनाएं, तो और वो कहानी को सही तरह से किरदारों को बताएं, तो इट विल कंटेंट। जब तक ये आप पे जिम्मेदारी आती है, आप इतने अच्छे राइटर हैं, जब तक आपकी स्क्रिप्ट नहीं, ऑनेस्टली कंटेंट जब तक मवाद अच्छा ना होना तो हम लोग क्या कर लेंगे उसमें? मेरे बहुत से ड्रामे या मालूम रंडो की बहुत सी फिल्में सब्जेक्ट नहीं है ना, याद नहीं होगी, लिमिटेड सब्जेक्ट है, गॉडफादर याद है, इसलिए बेस्ड ऑन ए वेरी गुड नॉवल। क्या बात, वाह, बहुत ही वक्त की कमी है, जो है वो बस हमारे पास, हमें इजाज़त लेनी है, तो जल्दी से सना मैं चाहूँगा कि देखें आप बहुत सारे लोगों के आइडियल हैं, अली भी बहुत सारे लोगों के आइडियल हैं, आपको लोग पसंद करते हैं, अपने ख्वाबों की जो किरदार हैं वो आपकी शक्ल में स्क्रीन पर देखते हैं, तो ऐसे देखने वाले हिसास लोगों के लिए क्या कहना चाहेंगे आप दोनों शख्सियात? मैं तो यही कह सकता हूँ कि उनकी मोहब्बत है ऐसे कि हम अदाकारी के उस मैार पर तो हैं ही ना, शक्ल सूरत इतनी अच्छी है, लेकिन उनकी से मोहब्बत है कि वो चाहते हैं हमें। नहीं नहीं अली सर, मैं ये कहना चाहूँगा कि जितनी भी हमारी ऑडियंस है, जो भी देख रहे हैं और वो पसंद करते हैं, थैंक यू सो मच, और दुआ भी करें ताकि ये इंडस्ट्री और बेहतर स्ट्रॉन्ग हो, और अच्छे कॉन्टेंट हम बनाएँ, और अच्छे एक्टर्स प्रोड्यूस करें, और अच्छे डायरेक्टर्स प्रोड्यूस करें, बहुत अच्छा काम हो, पूरी दुनिया में हम अच्छा काम करें, बेहतरीन। आप दोनों शख्सियात का बहुत शुक्रिया, वक्त की जादूगरी ने हमें बहुत जल्दी इजाजत लेने पर मजबूर किया, लेकिन फिर किसी और शो में दोबारा हम सना जरूर बात करेंगे। मैं भी यही कह रही थी, मतलब पता ही नहीं चला कि किस तरह वक्त जो है वो बिल्कुल गुजर गया। और नाजरीन से इजाजत लेनी है सना, पहले आप इजाजत लें, फिर मुझे एक बात करनी है, और फिर मैंने भी इजाजत मांगनी है। सबसे पहले तो मैं कहूंगी आप लोगों को कि आपका बहुत शुक्रिया कि आप लोग यहाँ पर आए, और आप मतलब मुझे बहुत दिल से खुशी है इस बात की कि मैंने अपनी जिंदगी में आपसे मुलाकात कर ली, जो मेरी ख्वाहिश थी, जो नई जनरेशन की ख्वाहिश होती है, उन्होंने भी आज जो है वो आपको जान लिया, आपने फिर मुझे बुड्ढा बना दिया। इतनी मुश्किल से वो वापस फील और मैं दोबारा सिर्फ ये कहूंगी एज इज जस्ट अ नंबर, फिर मिलेंगे। और मैं अपने देखने वालों से बस ये कहूंगा कि हमारी खुशकिस्मती ये है कि हम उस अहद में जिंदा हैं जहाँ अब भी अकबर सुभानी जैसे लोग मौजूद हैं, वहाँ अली शेख जैसे नौजवान मौजूद हैं। इसका मतलब है कि हमारी तहजीब, हमारा ड्रामा, हमारी सकाफत और हमारी फ़नून लतीफ़ा बिल्कुल बांझ नहीं हुई, अभी भी ख्वाब देखने वाले लोग मौजूद हैं,
خاموشی سے محنت سے ریاضت کر رہے ہیں, اپنا کام کر رہے ہیں. لیکن بات وہی ہے کہ مشہور ہونا اچھی بات ہے, لیکن اشفاق صاحب نے کہا تھا کہ کیا ہی اچھا ہو کہ مشہور ہونے سے زیادہ آپ اچھے ہوں. تو اس پر آپ زور دیں, اپنی زندگی میں شامل کریں, اور جو لوگ عملاً اس زندگی کو گزار رہے ہیں جس طرح کی یہ دو شخصیات, ان کو کریڈٹ دیں, ان کا اعتراف کریں, ان کی زندگی میں اعتراف کریں. اپنا بہت خیال رکھیں جہاں بھی ہیں. اگلے شو میں میں اور ثنا آپ کے ساتھ پھر کسی دوسرے مہمان کے ساتھ حاضر ہوں گے, اور کوشش کریں گے کہ دوبارہ ان مہمانوں کو پھر مدعو کریں. خدا حافظ. آپ سب کا شکریہ, اور ٹیکنیکل اسٹاف کا بہت شکریہ. ناظرین آپ کا بھی شکریہ. تھینک یو.